वेलकम दोस्तों। आज हम वर्ना डीजल CRDI मॉडल का इंजन है वो रीबिल्ड करेंगे। सारी तैयारी हो चुकी है, सारा सामान वॉश हो चुका है और अब हम शुरू करते हैं ब्लॉक से। सारा सामान धुआ बुआ है। सबसे पहले हम ब्लॉक में स्प्रे नोजल्स की फिटिंग करते हैं। अब हम क्रैंक की फिटिंग करेंगे। सबसे पहले मेन बेयरिंग्स को फिट कर रहे हैं। उनको अच्छी तरह से हमें सेट करना चाहिए। सुराख बिल्कुल सीधे होने चाहिए। अब हम क्रैंक की फिटिंग के लिए सीलेंट यूज़ कर रहे हैं। बिल्कुल आराम से धीरे धीरे से इसको चारों तरफ हम लगाएंगे। हम यहाँ पे इंजन बोर्ड चेक कर रहे हैं रिंग डालकर कि इंजन बोर्ड बिल्कुल सही है। यहाँ पे इसका गैप है जो हमें शो करता है कि इंजन का गैप बहुत सही है। ये अब इंजन में पिस्टन को इंस्टॉल कर रहे हैं।
है।